3168 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन किया हुआ है हमने, तो ये चार्जिंग की लाइट जो है ना इसकी ऑन नहीं हो रही। ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ तो ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा। चेक कर रहे हैं, किसी किस्म की कोई लाइट इसकी ब्लिंक भी नहीं कर रही, बिल्कुल डेड कंडीशन है। तो इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा, तो बिस्मिल्लाह, इसको ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, अल्लाह के फ़ज़ल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये एचपी का लैपटॉप है, 3168 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन किया हुआ है हमने, तो ये चार्जिंग की लाइट जो है ना इसकी ऑन नहीं हो रही। ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ तो ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा। चेक कर रहे हैं, किसी किस्म की कोई लाइट इसकी ब्लिंक भी नहीं कर रही, बिल्कुल डेड कंडीशन है। तो इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा, तो बिस्मिल्लाह, इसको ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, अच्छी बात है, इसके बाहर निकल आइए। जो टोटल स्क्रीन ओपन करके तो बैक कवर इसका ओपन कर लेंगे। फिलहाल ये स्क्रीन ओपन हो गए हैं सारे। ये इसकी रिवडी निकल आई है बाहर। अभी ये बैक कवर इसका ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह जी, ये डी कवर ओपन हो गया इसका। तो ये आ गया मदरबोर्ड हमारे सामने बाहर। ये थोड़ा सा कार्बन है या पेस्ट वगैरह लगी हुई है, ये चीज़ चेक कर लेंगे। उसके बाद ये रैम्स वगैरह इसकी चेक कर लेंगे, सीमोस चेक कर लेंगे इसका। तो सीमोस निकालते हैं सबसे पहले बाहर इसका। सीमोस निकल गया इसका। अब ये रैम्स चेक कर लेंगे, ये कार्बन आया हुआ रैम को। तो ये वेरीफाई कर लेंगे इसको प्रॉब्लम है क्या। अब ये सीमोस उतारा है इसका, तो ये फैक्ट्री रीसेट भी हो गया। तो अभी इसको चार्जर वगैरह लगा के पहले चेक कर लेंगे। ये चार्जर इसका लगाया है, तो ये पावर वाला बटन मैं पुश कर रहा हूँ, लेकिन सेम कंडीशन है अभी फ़िलहाल, तकरीबन जो है ना सेम कंडीशन है। तो चलें बोर्ड बाहर निकालते हैं इसका। बोर्ड बाहर निकाल के फिर इंशाल्लाह चेक करते हैं इसको। बिस्मिल्लाह जी, ये बोर्ड आ गया इसका बाहर। तो ये बैक होगी इसकी। ये चार्जिंग की जो है ना साइड के ऊपर, चार्जिंग आईसी के ऊपर ये थोड़ा सा कार्बन आया हुआ है, ये चेक कर रहे हैं। ये रेजिस्टेंस के ऊपर कार्बन है। तो अभी ये मुकम्मल ओपन करते हैं हीटसिंक भी इसका, और ये ग्राफिक कार्ड जो है ना चेक करते हैं इसका कि ये किस किस चीज़ का कार्बन है या पेस्ट लगी हुई है। ये ओपन कर लेंगे। जी बिस्मिल्लाह जी, ये पेस्ट काफ़ी लगी हुई थी इसको, तो पेस्ट साफ़ की है इसकी। ये चेक करें, हीटसिंक को अभी भी पेस्ट काफ़ी जो है ना लगाई हुई है। तो अभी यही कार्बन है इसका, ये कार्बन भी साफ़ कर लेंगे थिनर से। तो थिनर इसको लगा के तो पहले सफाई कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर इंशाल्लाह इसको तो ऑन करके तो फिर चेक करते हैं वोल्टेज का क्या प्रॉब्लम है। जी बिस्मिल्लाह, ये चेक करें, ये भी कार्बन जो है ना क्लियर हो गया है। तो ये पेस्ट भी जो है ना ये साफ़ कर दिया हमने। अभी ये चार्जर इसका प्लग इन करता हूँ मैं। बिस्मिल्लाह, चार्जर इसका प्लग इन किया है। ये पावर वाली लाइट जो है ना, मैं तो चेक करें चार्जर की लाइट ऑन हो गई है इसकी। ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ। बिस्मिल्लाह, ये चेक करें, ये लोड लेना स्टार्ट हो गया है। ये प्रोसेसर भी इसका हीट अप होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब इसको जो है ना ये हीट सिंक वगैरह लगा के तो चेक कर लेते हैं पहले, क्योंकि पहले टर्निंग ऑन नहीं था हो रहा, अभी मुकम्मल ऑन हो रहा है, लोड भी ले रहा है। तो ये पेस्ट वगैरह इसकी साफ़ करके तो इसको मुकम्मल पैक करके फिर इंशाल्लाह चेक करते हैं इसका डिस्प्ले वगैरह। क्योंकि इस तरह हीट हो रही है चिप, तो ज़्यादा देर जो है ना ये लगाते नहीं है फ़िलहाल, क्योंकि चिप का प्रॉब्लम बन जाता है। बिस्मिल्लाह जी, ये पैक की है। तो ये चेक करें, ये पावर चार्जर इसका लगाया है, प्लग इन किया हमने। अभी ये पावर वाला बटन जो है ना ये पुश करते हैं हम। ये पावर ऑन हुआ है, फ़ैन चल रहा है इसका। ये लाइट भी इसकी ऑन हो गई है। तो ये डिस्प्ले इसका जो है ना ये चेक करते हैं। ये डिस्प्ले इसका शो हो गया है, ठीक है, प्रॉपर डिस्प्ले आ रहा है इसका। तो अब इसको कंप्लीट पैक करके
मुकम्मल वेरीफाई करके तो इंशाल्लाह इसको जो है ना विंडो वगैरह इसकी रन करते हैं। जी बिस्मिल्लाह, ये प्रॉपर जो है ना विंडोज़ की चल रही है, रन हो रही है, बिल्कुल ओके हो गया है। प्रॉब्लम वही कार्बन का निकला इसका, तो अभी बिल्कुल ओके है। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।